हेलो फ्रेंड्स, देखु आज जो आईबी कंपनी रो जो बाढ़ पड़ी आज 10 दिन है। तो आज आम गोटे देलु एंटी इन्फेक्टिव गोटे मेडिसिन जोटा कि देखु आईबी सल्फा इधर जो कंपोजिशन अच्छी से ट्राइमेथोप्रिम एंड सल्फा मेथोक्सेजोल। यहाँ कौन पे दि जाए देखो ये लिखाई anti-infective agent with a wide range of activity against both gram positive and gram negative organisms of livestock, effective against infections of respiratory, urinary, elementary and genital tracts। श्वास प्रश्वास यदि किसी प्रॉब्लम अच्छी, यूरिनरी कहले जो परिस्रा किसी प्रॉब्लम अच्छी, ये सब प्रॉब्लम थिले किंबा आपण एटा को एडवांस दे पारिबे। यार गोटे मेजरमेंट हिसाब रे गोटे प्रिभेंटिव हिसाब रे प्रिभेंटिव मेजर हिसाब रे आपण एडवांस एटा को दे पारिबे। एटा जो दिया हबो आपनर 1 ग्राम पर 1 लीटर हिसाब रे दिया हबो। एटा देले जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम बा यूरिनरी प्रॉब्लम बा जेनिटल डिजीज अछि एटा एडवांस दे देले आ रोगटी हबनी। आईवी सल्फाटा आज देलु ये कि यार इकोलाई आज स्टार्ट टी लगे तो आम आडभांस देदेलु यहाँ को जमी आगू रोगटा न बढ़े। आम गोटे रोगर हेबार जदि कि पूर्वानुमान पाइले लक्षण टिके पाइले आम मेडिसिन देदेले भल। आग को रोगटा बढ़िया कहीं रोगटा बढ़ीगले से मेडिसिन कम कर न पारे।